वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल रऊफ़ नवाज़। अस्सलामुअलैकुम वीवर्स, क्या हाल हैं? उम्मीद करता हूँ आप खैरियत से होंगे। आज मेरी वीडियो बनाने का मकसद आपको मेडिसिन की इंफॉर्मेशन देना है। वीडियो की जानिब बढ़ने से पहले आप मेरे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को दबा दें ताकि आपके पास नए आने वाले वीडियो पहुंच सके। हाइड्रोलिन में 3 सिरप होते हैं: हाइड्रोलिन प्लेन, हाइड्रोलिन डीएम, हाइड्रोलिन शुगर फ्री। आपके लिए आज मैं जो वीडियो बनाने के लिए हाजिर है वो है हाइड्रोलिन प्लेन सिरप। हाइड्रोलिन प्लेन सिरप आप इसे कफ, खांसी में, बलगम में, सांस की तंगी में इस्तेमाल कर सकते हैं। आप इसे अगर पानी में हल करके, गर्म पानी में 2 चम्मच हल करके ले तो आपके लिए ज़्यादा फ़ायदेमंद है। उसके बाद आपको लेने का तरीका: बड़ों के लिए 2 चम्मच सुबह दोपहर शाम, छोटों के लिए 1 चम्मच सुबह दोपहर शाम। आप इसे रोज़ाना यूज़ करें। बहुत अच्छा सिरप है। मल्टीनेशनल कंपनी सल ने बनाया है।